पढ़े लिखे व्यक्ति हैं वो, अखिलेश यादव जी। इंजीनियरिंग किए हैं, ऑस्ट्रेलिया से जाके एमबीए भी किए हैं सुना। तो कम से कम उनको, और 5 बार के सांसद हैं, मुख्यमंत्री रहे हैं, उनको कोई भी वक्तव्य ऐसा नहीं देना चाहिए जिससे प्रदेश में वातावरण खराब हो और अफवाह की स्थिति हो। एक हिसाब से आप पूरी तरीके से एलोपैथ मेडिसिन को रिजेक्ट कर दे रहे हो। जो चीज़ें जांच का विषय है, जांच हो रही है, क्या नहीं हो रही है, वो तो आप प्रशासन का काम अपना करेगी। अगर वो मुख्यमंत्री होते तो वो क्या कर रहे होते आज की डेट में। और एक उनके वक्तव्य में एक बार और मैं आपको क्लैरिफाई करना चाहता हूँ, उनके जितने वक्तव्य मैं सुनता हूँ वो एक जात विशेष को टारगेट करने का प्रयास करते हैं। आज मुख्यमंत्री रह चुके हैं 12 से 17 के बीच में, हो सकता है हमारी तो शुभकामना, आने वाले समय में नेता हैं, बड़े नेता 37 MP हैं उनके, लेकिन तैयारियां करके आया करें वो।